સંગઠન સાથે જોડાયેલા ઉપદેશ રાણાની હત્યા ષડયંત્ર રચવામાં આ ગુનામાં મૌલવી મહંમદ સોહેલ અબુબકરની ધરપકડ કરાઈ હતી ત્યારબાદ કોર્ટમાં રજૂ કરાયો હતો પોલીસે ચૌદ દિવસના રિમાન્ડ માંગણી કરી હતી જોકે કોર્ટે અગિયાર દિવસના મંજૂર કર્યા હતા ષડયંત્ર રચવા માટે સિક્રેટ ગેમિંગ એપનો ઉપયોગ કરાયો હતો હિન્દુ સંગઠનનો સાથે જોડાયેલા નેતાઓ હોદ્દેદારો અને વ્યક્તિઓને ફોન કોલ કરીને જાનથી મારી નાખવાની ધમકી તેમજ અભદ્ર ભાષાનો ઉપયોગ કરતા હોવાની ફરિયાદ આવી હતી જેની તપાસ કરતા સુરત ક્રાઇમ બ્રાન્ચ દ્વારા મૌલાના મોહમ્મદ સોહેલ અબુબકરની ધરપકડ કરવામાં આવી હતી ક્રાઇમ બ્રાન્ચની ટીમ દ્વારા કોર્ટમાં રજૂ કરવામાં આવતા વિવિધ ગ્રાઉન્ડ રજૂ કરાયા હતા અને ચૌદ દિવસના રિમાન્ડની માંગ કરવામાં આવી હતી સુરતના સીપીએ જણાવ્યું હતું કે આરોપીનું કનેક્શન નેપાળ પાકિસ્તાન વિયેતનામ સહિતના દેશોના લોકો સાથે મળી આવ્યું છે આ ઈસમો ગેમિંગ એપનો ઉપયોગ કરતા હોવાથી ટેકનિકલ રીતે પણ તપાસ કરાશે આ ઉપરાંત સુરતમાં કેટલા લોકોનો સંપર્ક તેને કર્યો હતો તે બાબતે પણ તપાસ પોલીસ દ્વારા કરાઈ રહી છે આરોપી ધર્મનું શિક્ષણ બાળકોને આપતો હોવાથી મસ્જિદો સાથે પણ સીધો જોડાયો હતો આરોપી મસ્જિદમાંથી લોકોને ધમકી આપતો હતો કે પછી અન્ય જગ્યા પરથી તે બાબતે પણ પોલીસ દ્વારા તપાસ શરૂ કરવામાં આવી છે આ ઉપરાંત હથિયાર કોની પાસેથી મંગાવવાનો હતો અને કઈ રીતે ડીલ થવાની હતી તે બાબતે પણ પોલીસ તપાસ હાથ ધરશે હિન્દુ સંગઠનોના નેતાઓને જાનથી મારી નાખવાનું ષડયંત્ર રચવામાં આવી રહ્યું હતું એટલું જ નહીં પરંતુ તેમને ફોન કોલ કરીને ટેકનોલોજીનો ઉપયોગ થકી ધમકી અને અપશબ્દો બોલવામાં આવી રહ્યા હતા જેથી તપાસ કરતા સુરત ક્રાઇમ બ્રાન્ચને મોટી સફળતા મળી હતી સુરત ક્રાઈમ બ્રાન્ચ દ્વારા મોલાના મોહમ્મદ સોહેલ અબુબકરના બકરના ચૌદ દિવસના રિમાન્ડ માંગણી કરાઈ હતી કોર્ટ દ્વારા અગિયાર દિવસના રિમાન્ડ મંજૂર કરાયા હતા આરોપી કોની સાથે જોડાયેલો છે કોને હત્યા માટે સોપારી આપી હતી આ ઉપરાંત તેની લિંક કોની કોની સાથે છે આ તમામ બાબતો પર તપાસ માટે કોર્ટ સમક્ષ ચૌદ દિવસના રિમાન્ડ માંગણી કરાઈ હતી ખૂબ જ ગંભીર કેસોમાં આટલા લાંબા રિમાન્ડ માંગણી કરવામાં આવતી હોય છે तमाम मामले सूरत ना पुलिस कमिश्नर साथ खास बातचीत करी हती इंडिया न्यूज गुजरात ना ब्यूरो चीफ जयेश सोनी जेकवनी पुलिस कमिश्नर द्वारा आवी हती हिंदू नेताओं को जान से मारने की धमकी देने के जुर्म में सूरत पुलिस ने एक मौलाना को गिरफ्तार किया है क्या है पूरा मामला और किस तरह से वो धमकी दे रहा था और उसके साथ कौन कौन कनेक्टेड था और किन नेताओं को धमकी दी थी ये सारी चीजें हम जानने की कोशिश करते सूरत के पुलिस कमिश्नर सर से सर क्या पूरा मामला था और किस तरह से वो धमकी दे रहा था और किस किस नेता हिंदू नेताओं को इसने धमकी दी थी ये मौलवी सोहेल अबू बकर जिसकी गिरफ्तारी कल की गई क्राइम ब्रांच के द्वारा और ये वर्चुअल नंबर यूज करता था इसके पास जो नंबर था ये लाओस देश का नंबर था उस वर्चुअल नंबर के थ्रू ये पाकिस्तान और नेपाल और दूसरे देशों के बहुत सारे जो लोगों के साथ जो पूरा हमें विश्वास है कि सब कट्टरपंथी लोग हैं जो हाईली रेडिकल टाइप का ये मैंटलिटी धराने वाला व्यक्ति है उनके साथ कांटेक्ट में था और ये वर्चुअल नंबर से धमकी दिया करता था और ऐसे आ, लीडर्स को कि जो कभी भी अपने स्पीचेस में या इस तरह के थोड़ा वोकल जाते थे उनको ये लोग टारगेट करते थे और उसमें उनके ऐसी स्पीचेस को भी ये अपने ग्रुप में अलग अलग ढंग से रखते थे उसका एनालिसिस करते थे और फिर इन्होंने ऐसा डिसाइड किया कि अपने कुछ टारगेटेड करना चाहिए उसके लिए उन्होंने अपना जो ग्रुप में रखा कि नबी की, की गुस्ताखी में जिसने भी कोई इस तरह से हरकत की है उसको छोड़ा नहीं जाना चाहिए तो उसी के उसमें उपदेश राणा को जो मार्च के महीने में भी धमकी दी गई थी और इसके इसमें कबूला भी इसे गिरफ्तारी के बाद उसमें ये नंबर और पाकिस्तान नेपाल के नंबर साथ कॉन्फ्रेंस कॉल पे उस अपने टारगेट को भी ऐड करते थे और फिर उसके बाद उसको गाली गलोज करना जान समान की धमकी देना ये तो करते थे साथों साथ ये जो हमें इनकी चैटिंग मिली है उसमें बहुत सीरियसली ये लोग अपने टारगेट को किल करने के लिए पैसे की व्यवस्था और वेपन की व्यवस्था आ, इनका करने का वो चल रहा था कि जितनी जल्दी जल्दी इसको टारगेट को मारा जाए और अभी एक इनका टारगेट गुजरात में मतलब ये इनका इशारा राणा की तरफ था और उसको जल्दी से किल किया जाए जो है तो उसके लिए इनका पाकिस्तानी और नेपाली दोनों हैंडलर ने वेपन जल्दी जल्दी, जल्दी इसको मुहैया कराने की बातें किया जाए अब ये इसका पूरा हम लोगों ने जो चैटिंग देखा और सब देखा तो ये कुछ हाईली एकदम हाईली नहीं हाईली रेडिकल तत्व है ये और जिस ढंग से इसने वहाँ पे पूरी मारने का जो प्लानिंग कर रहा था उसमें एक उपेश राणा के अलावा टी राजा सिंह जी हैं वो तेलंगाना के एम uh, उसके अलावा जो नूपुर शर्मा जी और uh, सुदर्शन न्यूज़ के जो है एडिटर इन चीफ सुरेश चौहान जी हैं इनको इसने अभी जो टारगेट किया था फिर आगे जितने भी और टारगेट मिलते जाएं, उनके वीडियो को देखते जाएं, डालते जाएं और उनको भी आगे टारगेट करने का इसका प्लान था जाए सर सूरत पुलिस ने गिरफ्तार किया है इसको इसके साथ और भी कोई इन्वॉल्व हो और और भी गिरफ्तारी की संभावना देख रहे हैं आप uh, बिल्कुल इसमें जो नंबर हमें करीब 20 से 25 जितने नंबरों के साथ ही कांटेक्ट में था तो उसको देखते हुए ये uh, इसके साथ और भी लोग होने की संभावना है उसके लिए हम जो हमारी सेंट्रल एजेंसीज हैं उनका भी हम मदद ले रहे हैं उनके साथ भी कॉन्टेक्ट में है कि आगे फर्दर इसके बारे में लिंक सारे जोड़े जा सके और आपको अगर याद हो तो कमलेश तिवारी का मर्डर हुआ था लखनऊ में जो है उसमें भी सूरत के दो लोग गए थे तो वो भी उसका भी मर्डर का जिक्र इसके चैटिंग्स में है और कि जैसे वो हुआ था उसी तरह हम लोग को ये भी आगे भी करने का है मर्डर तो जिस तरह से कमिश्नर सर बता रहे थे कि आ, इसका आ, इंटरनेशनल पाकिस्तान और नेपाल जैसे लोगों के साथ संपर्क था और वो लगातार वर्चुअल नंबर यूज़ करके जो अपने टारगेट थे वो सेट करता था और उसको जान से मारने की धमकी भी देता था और जल्द से जल्द ये काम करने के लिए इस चैटिंग के द्वारा प्लानिंग हो रही थी तो आगे चलकर जांच में और भी लोगों के नाम खुल सकते हैं और इसके अंदर इन्वॉल्व जो बाकी लोग हैं उसकी भी गिरफ्तारी हो सकती है कैमरा पर्सन रवि वेंडे के साथ मेरे सहयोगी अमित राजपूत के साथ मैं जय सोनी इंडिया न्यूज़ गुजरात सूरत